नमस्कार, मेरा नाम रवि सिंह गजवा है। मेरे को 3-4 सालों से एलर्जी की दिक्कत थी। छींके आना, आंखों में पानी आना, डस्ट से भी थी। तो मैंने बहुत जगह से मेडिसिन ली थी, दवाइयाँ ली थी, होम्योपैथिक, एलोपैथिक भी ली थी, पर मेरे आराम नहीं आया। फिर मेरे को किसी ने बताया डॉक्टर शारदा का, तो मैं उनके पास आया। तो उनके ट्रीटमेंट से उन्होंने मुझे 3 महीनों में का ट्रीटमेंट दिया, तो जिससे मैंने 1-1.5 महीने में मुझे फ़र्क नज़र आने लग गया और अब मैं एकदम ठीक हूँ। तो वैशाली नगर में अक्षरधाम मंदिर के पास में ही है डॉक्टर शारदा, तो मैं इनका धन्यवाद करना चाहता हूँ, जो मैं एकदम बिल्कुल ठीक हो गया हूँ 3 महीनों के अंदर। थैंक यू।